वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे पीसी बिल्ड कर सकते हैं अपना पबजी खेलने में। अगर आप अपने पीसी में पबजी खेलना चाहते हैं, अपने पीसी को अपग्रेड करना चाहते हैं, नया पीसी आप बनाना चाहते हैं 40,000 के अंदर, जिसमें आप आराम से गेमिंग कर सकते हैं, GTA 5 खेल सकते हैं, पबजी खेल सकते हैं, टॉम रेडर एक्सेट्रा बहुत सारी गेम खेल सकते हैं। तो गाइस, आज का वीडियो आप देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कौन कौन से कंपोनेंट्स ले सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं, और पीसी बिल्ड करवाएंगे हम आपका 40,000 के अंदर। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले पीसी बिल्ड करने में बात आती है, वो आती है हमारे प्रोसेसर की। तो गाइस, इस पीसी बिल्ड में मैंने जो प्रोसेसर लिया है वो आता है इंटेल की तरफ से, इंटेल कोर i3 9100F, जो कि 7000 के अंदर आता है। और इसमें आपको स्टॉक कूलर अलग से मिल जाता है, जिसमें प्री अप्लाइड थर्मल पेस्ट होता है। और ये प्रोसेसर 4 कोर 4 थ्रेड्स पे आता है, और इसकी अप टू फ्रीक्वेंसी या जो आप ओवरक्लॉक कर सकते हो वो आती है 4.2 गीगाहर्ट्ज की। तो एक काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है 6700 में, जो कि आप बाय कर सकते हैं। तो गाइस, अगले कंपोनेंट की बात आती है, वो आता है हमारा मदरबोर्ड, जो कि जिसमें हम आप अपना प्रोसेसर लगाएंगे। तो मदरबोर्ड में मैंने लिया MSI का H310M Pro VH वाला मदरबोर्ड, जिसकी प्राइस 5250 रुपीज़ है, जो कि काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। DDR4 रैम सपोर्ट करते हैं, इसमें आप अपना ग्राफिक्स कार्ड लगा सकते हैं, और काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। तो फ्रेंड, मदरबोर्ड की बात होगी। अब बात हमारी आती है रैम की। तो गाइस, इस बिल्ड में हमने जो रैम लिया वो है हाइपर फ्यूरी की रैम, जो कि 8 GB की है, 2600 मेगाहर्ट्ज़ पे आती है। और फ्रेंड, ये रैम आती है आपको 4000 रुपीज़ की, जो कि काफ़ी सही है। इस प्राइस में आपको वेंजिस कॉर्सर के भी 4000 से अबव ही मिलेंगे, जो कि आपको अभी इस प्राइस पॉइंट में अमेज़ोन पे मिल रहे हैं, तो आप इसे जाके बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये हो गई हमारी रैम की बात। तो अब बात हमारी आती है हार्ड डिस्क और SSD की। तो SSD में हमने किंगस्टन की 240 GB की SSD ली है, जो कि 3000 रुपीज़ की है। और अगर आप चाहे तो 120 GB की SSD ले सकते हैं, अगर आपको खाली उसमें अपना सॉफ्टवेयर या विंडोज़ ही इंस्टॉल करना है। और हमने जो हार्ड डिस्क ली है वो WD की 1 TB की हार्ड डिस्क ली है, जिसकी प्राइस 3899 है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, 500 GB की SSD ले सकते हैं, वो आपको कम प्राइस में मिल जाएगी। और SSD में चाहे तो आप 120 GB की SSD ले सकते हैं, जो से ब्रांड से आप कंपैटिबल हो। तो गाइस, ये हो गई हमारे पास स्टोरेज की। अब बात आती है हमारे पावर सप्लाई की। जो इतनी चीज़ें ला रहे हो उसमें हमें पावर सप्लाई चाहिए। तो फ्रेंड, इस बिल्ड के लिए पावर सप्लाई 450 वॉट के लिए काफ़ी सही रहेगा, पर अभी अमेज़ोन पे 450 वॉट का अवेलेबल नहीं है। तो आप चाहे तो 500 GB का भी 500 वॉट का भी आप पावर सप्लाई ले सकते हैं, जो कि काफ़ी सही रहेगा। और बात आती है हमारे ग्राफिक्स कार्ड की। तो ग्राफिक्स कार्ड सबसे इम्पॉर्टेंट है किसी भी पीसी बिल्ड में। अगर वो APU नहीं है तो ये हमारा प्रोसेसर, ये तो APU नहीं है, क्योंकि इंटेल की तरफ से आता है। तो गाइस, इस पीसी बिल्ड में जो आप पबजी खेलना चाहते हो उसके लिए सबसे बढ़िया ग्राफिक्स कार्ड रहेगा अपना GTX 1650 सुपर। 4 GB का ग्राफिक्स कार्ड है, और आपको 16,000 में आराम से गैलेक्स की तरफ से मिल जाता है, जो कि बहुत काफ़ी सही बात है। और ये आपके 4K गेमिंग तक को तो नहीं सपोर्ट करता, पर 1080p गेमिंग में 60 FPS आराम से आपका निकालता है, अगर आप पबजी ये सब गेम में भी खेलते हैं तो। और GTA 5 इसमें आराम से 120 FPS मीडियम फ्लेम रेट पे भी आपका निकाल देगा। तो गाइस, ये ग्राफिक्स कार्ड सबसे सही है, आप इसे बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड, अब बात आती है हमारे कैबिनेट की। तो हम कैबिनेट में कौन सा, तो ये फ्रेंड्स, ये आप ही पे निर्भर करता है कि आप कौन सा कैबिनेट लेना चाहते हैं। मैंने जो इस पीसी बिल्ड में कैबिनेट लिया है वो आता है जेब्रॉनिक्स की तरफ से। और ये इस कैबिनेट की खास बात ये है कि RGB लाइटनिंग के साथ आता है, पीछे आपको एक RGB फैन भी मिल जाता है। या तो आप एंटी स्पोर्ट का ये वाला भी ले सकते हैं, जो कि 3000 का आता है आराम से। और आपको कई सारे और पीसी कैबिनेट्स मिल जाएंगे अमेज़ोन पे आराम से, जिसे आप बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड, यही थी हमारी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। और फ्रेंड, अगर आप चाहें तो मॉनिटर में आप एसर का मॉनिटर ले सकते हैं, या सैमसंग का, जो आपकी मर्जी चाहे वो मॉनिटर ले सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो।
है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप ऑफलाइन मार्केट में इन सब कंपोनेंट की प्राइस देखेंगे तो आपको और भी चीप पड़ेगी। और ग्राफिक्स कार्ड, अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आप नेहरू प्लेस जाके ग्राफिक्स कार्ड का पता कर सकते हो, वहाँ पे आपको 8000 तक का भी मिल सकता है। आप यूट्यूब पे भी कई वीडियोस देख सकते हैं कि हाउ टू बाय चीपेस्ट कंपोनेंट ऑफ पीसी इन दिल्ली। आप नेहरू प्लेस आ सकते हैं, वहाँ से ले सकते हैं। या ऑनलाइन अगर आप खरीदना चाहते हैं तो अमेज़ोन पे ये सभी कंपोनेंट्स आपको मिल जाएंगे। मैं इन सभी कंपोनेंट्स के नाम और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी और पीसी के बारे में वीडियो चाहिए तो आप बस नीचे कमेंट करना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर दो भाई चैनल को, ऐसी वीडियोस लाते रहेंगे आपके लिए। और गेम प्ले अच्छा गया तो बस एक लाइक कर दो, वैसे ही मेरा गेम प्ले नहीं है भाई, कमेंट में जाके मत बोलूँगा कि इसका गेम प्ले चुरा के डाल दो। तो बस भाई आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नहीं प्लीज़ सब्सक्राइब।